जी दोस्तों, सो अज आप आए हैं दीपे भाई को जिथे कि हीरो होंडा पल्सर प्लाटिना फ्रीडम एक्टिवा बजाज चेतक हर एक मोटरसाइकिल की रिपेयर करते हैं। भाई फेस दिखाओ मड़िया। सो आ भाई आ पंप के कोल आ पुल थले। तो किसी भी वीर ने सेवा करानी हो, सेवा नहीं सॉरी काम कराना हो तो भाजी को जरूर एक बार वरतो। तसली बख्श काम किया जाता इतने पुल के थले। तो भाई ने सैटअप इन्ना घैंट जिहा तैयार किया ना, देखो तुम खोखे के विच ही हत्थ कराई भाई आ। सो आप आए हैं चैन सैट कराउण मड़िया। सो काम तसली बख्श आ भाई का, जरूर एक बार आओ।